तो आज हमारे पास प्रणव भाई आए हैं। तो जैसा कि इनका असेसमेंट हमने किया तो इनका बहुत ज़्यादा अनइवन पोस्चर है और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि इनको लंबर हाइपर लॉर्डोसिस है। ठीक है, पूरे के पूरे हिप और पैरों में मस्कुलर इम्बैलेंस और बोनी इम्बैलेंस है, जैसे हम कायरो के थ्रू एडजस्ट करेंगे। पूरी रीढ़ की हड्डी से खिंच के ऊपर तक आया है। अभी लाइफ में तो पहली बार ऐसा एक्सपीरियंस रहा है, बहुत अमेजिंग टाइप का एक्सपीरियंस था और रिलैक्स काफ़ी महसूस कर रहा हूँ और बॉडी स्टेबल भी थोड़ा ऐसा लग रहा है कि स्टेबलाइज हो गई है। ऐसा ऑड इवन लग रहा था आपको, अब कैसा लग रहा है? अभी तो फिट है, बिल्कुल कोई ऐसी समस्या नहीं है। और जो गर्दन में दर्द हो रहा था वो भी जा चुका है, पूरा जा चुका है। स्टिफनेस भी अब इतनी समझ में नहीं आ रही, जो अभी जिस 10 मिनट पहले जो आया था और जो अभी जो रिलैक्स है और जो रिलीफ है वो अमेजिंग है, बिल्कुल अच्छा लग रहा है।